अस्सलाम वालेकुम। ये एक सैमसंग की मशीन है, इसमें एरर आ रहा है E3 का। इसको अभी चेक करते हैं। फ्रंट डोर वॉशिंग मशीन है 5 kg। स्पिन पे रख के इसको चेक करते हैं क्या मसला है। अभी थोड़ी देर के बाद ये शो ऑफ करेगी। ये अभी इसका डिस्प्ले ऑन हो रहा है, सारा कुछ चल रहा है। इसने पानी भी निकाला है ड्रेन से, लेकिन ये थोड़ी देर के बाद एरर देगी। ये एरर असल में दो ही चीज़ें आती हैं, या तो इसका ये बोर्ड ख़राब हो या तो मोटर है। इसको अभी खोलते हैं, पीछे से देखते हैं। पहले एरर आ जाए आपको भी दिखा देते हैं इसमें। ये अभी ऑन है, लेकिन ये कुछ भी नहीं करेगी। ये थोड़ी देर के बाद एरर शो करेगी। ये इसकी मोटर है, मैंने स्पिन पे रख के इसको चेक कर रहा हूँ। इसके या तो कार्बन बुश होते हैं, वो ख़त्म है। अभी खोलते हैं पीछे से और देखते हैं इंशाल्लाह। ये इसका बैग मैंने खोला है। ये 4 स्क्रू होते हैं, वो ढक्कन आराम से खुल जाता है। इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। अभी नीचे से इसका बेल्ट होता है, ये जो ये पुली पे चढ़ा होता है, ये भी आराम से आप देख सकते हैं। ये इसको आराम से पुश करें ऐसे, ये निकल आएगा। ये इसका बेल्ट होता है और ये 2 स्क्रू लगे होते हैं और ये एक क्लिप होता है इसके अंदर। ये इतना कोई लंबा काम नहीं है। तो खोलते हैं। इसको 10 साइज़ के स्क्रू लगे हुए हैं, बड़े इजीली खुल जाते हैं। एक स्क्रू यहाँ पे और एक यहाँ पे। ये मैं आपको टेढ़ा करके दिखा रहा हूँ। ये स्क्रूज हैं, बस इसको आप पुश करेंगे आगे, ये मोटर निकल आएगी बाहर। इसको आगे की तरफ खींचना है और ये मोटर निकल आई है। इसका क्लिप लगा हुआ, बस ये निकालना है और मोटर बाहर निकल आएगी। क्लिप निकल आया, बड़ा इजी है। और मोटर नीचे से भी आ सकती है, ऊपर से भी आ सकती है। ये इसके कप होते हैं पीछे, जो अंदर की साइड को इसको रोके रखते हैं मोटर को। तो मैं आपको कैमरा क्लोज करके भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये जो पीछे बैक साइड पे है, 2 इसकी सेम जैसे आगे हैं, ऐसे ही बैक साइड पे आपको नज़र आ रही होंगी। ये 4 होती हैं, आगे 2 स्क्रू होते हैं और ऊपर कप होते हैं उसके। समटाइम काले रंग में होते हैं, कोई सफ़ेद है, ये सफ़ेद रंग में। ये बड़ा आसानी से मोटर निकल आई है। अभी इसको चेक करते हैं, इसको प्रॉब्लम क्या है। ये चल नहीं रही है और इसी की वजह से मेरे ख्याल से एरर आ रहा है। ये इसमें कार्बन बुश लगे हुए हैं, इनको चेक करते हैं। इनमें से ही फॉल्ट होता है। अगर ये सही है तो फिर इसका बोर्ड सही नहीं है। ये खोलते हैं दोनों, ये दोनों साइडों पे, ये बड़े इजीली खुल जाते हैं। इसके 2 स्क्रू लगे होते हैं।
यही फॉल्ट है इसमें, देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल ख़त्म हुआ है, ये बुश ऑलमोस्ट ख़त्म है। ये जो कार्बन बुश हैं ये नए लगाएंगे, मशीन सही हो जाएगी। और इसी की वजह से ये थोड़ा काला भी हुई है। दूसरे को चेक कर लेते हैं। ये थोड़े एंगल में लगे होते टेढ़े, ये सीधे नहीं लगे होते। ये आप खुद कर सकते हैं, बड़ा इजी है। तो बुश, कार्बन बुश आपके पास होने चाहिए। ये जो पीछे आपको नज़र आ रहा है, इसके थोड़ा सा ये दबाएंगे तो निकल आएगा, इसको खींचेंगे तो ये इस तरह नहीं निकलेगा। और ये भी ख़त्म है। ये जो नए मैं आपको दिखाता हूँ वो कितने साइज़ में होते हैं, और ये जो पुराने हैं ये देखें ना, ये सारी हाथ भी मेरे इसने काले कर दिए। ये काफ़ी अर्सा हो गया, 6-7 साल मशीन चल गई है। और उसके बाद ये ख़राब बहुत कम ही होती हैं, इनमें यही फॉल्ट आता है ज़्यादातर। तो अभी देखते हैं, लाते हैं नए कार्बन, इसको थोड़ा साफ़ भी करते हैं और फिट करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। ये आपको नज़र आ रहे होंगे पुराने वाले, ये बड़ा इजी है। ये मैं आपको खोल के भी दिखा देता हूँ। ये यहाँ से खुल भी जाता है, ये वैसे भी मिल जाते हैं, ये लाजमी नहीं है कि आपने कंप्लीट ही लेने। ये कार्बन बुश भी मिल जाते हैं अकेले और ख़ुद फिट करने हैं। मेरे पास हैं ऑलरेडी। ये देखें, साइज़ देखें, ये तकरीबन 8-9 साल मशीन चली है। इसका साइज़ देखें, ये तो खैर ख़त्म हो गया। ये जो है ओरिजिनल साइज़ है इनके, ये साइज़ हैं। और ये आप यहाँ से इसको मैं आपको खोल के भी दिखा देता हूँ। ये पुराने ही इसका कवर लग जाता है, क्योंकि कवर के साथ आप लेंगे। वैसे ये ऑनलाइन भी मिल जाएंगे आपको, और स्पेयर पार्ट की दुकान से भी बुश जो हैं। लेकिन पूरे लेने हैं तो फिर वो आपको LG कंपनी से ही मिलेंगे, बाहर से नहीं मिलेंगे। या ऑनलाइन आजकल बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, वहाँ से आप अमेज़ॉन वगैरह उनसे भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। ये देखें, ये बड़ा इजीली यहाँ से ये इसका ये उठ जाएगा। अगर आपने सिर्फ बुश ही मंगाएंगे तो वो आपको थोड़ा सस्ता पड़ेंगे। इसमें आप अंदर कार्बन बुश भी डाल सकते हैं। ये देखें, ये यहाँ से आपको खोलना पड़ेगा और वायर जो है उसको काविये के साथ सोल्डरिंग के साथ सोल्डर कर दें यहाँ से। और इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, वो इसको दबा के रखता है। ये भी वही चीज़ है सेम, लेकिन ये कंपनी के हैं, बने हुए हैं वैसे ही, ओरिजिनल ही हैं। तो इनमें तो मैंने वैसे ही लगा देने हैं। लेकिन मैंने आपको दिखाया कि ये आप ये अंदर से कार्बन ले लें, बाकी ये जैकेट ना लें, कुछ भी ना लें। ये इजीली आप इसमें डाल के लगा सकते हैं। तो चले अभी फिट करते हैं इनको, देखते हैं। और मशीन में यही फॉल्ट है, यही जो एरर आ रहा था इसी का एरर आ रहा है, क्योंकि ये ख़त्म है। जब मोटर हो या समटाइम ऊपर से बोर्ड भी काम नहीं कर रहा होता, उसकी वजह से भी ऐसा ही एरर देती है मशीन। आता है E3 समटाइम 3 आ रहा होता है, समटाइम E3। तो इस एरर का यही मसला होता है ऑलमोस्ट ज़्यादातर। कभी कभी ऊपर से जो बोर्ड है, मदर बोर्ड, वो भी अगर सिग्नल सही ना दे या कुछ और प्रॉब्लम हो, उसकी वजह से भी ये एरर आता है। बड़ा इजी है, आप फिट कर सकते हैं। अगर मैकेनिक के पास जाएंगे तो वो ये ठीक ठाक आपसे पैसे, बल्कि पूरी मोटर के पैसे ले लेंगे, क्योंकि ये मोटर जो होती है ये खुल के वापस रिपेयर नहीं होती है। इसका यही आप रिपेयर कर सकते हो, या अगर ये जल जाए तो ये चेंज नहीं होती, इसमें कुछ भी वाइंडिंग नहीं होती। तो बेहतर है कि आप खुद करें। अब पहले ये चेक कर लें, अगर ये ख़राब है तो ये चेंज कर दें, ये आपको सस्ते पड़ जाएंगे खुद से ही। चलिए अभी लगाते हैं इसको और चेक करते हैं मशीन चल रही है, उसका फंक्शन सारे ऑन हो गए। ये अभी साफ़ कर दिए मेरे शागिर्द ने जी, इसको साफ़ कर दिया। इधर रेगमाल भी आप कर सकते हैं अंदर, लेकिन ज़रूरी नहीं है। ये बड़ी हाई स्पीड मोटर होती है और इसमें रिपेयरिंग नहीं है। ये जो वाइंडिंग है ना, जैसे आप गाड़ी के डेनमो आते हैं चार्जिंग के लिए, उनमें भी सेम ही इसमें डबल वाइंडिंग आती है इसके रोटेशन में, क्योंकि ये हाई स्पीड होती है। और ये इसका बैक कंट्रोलर होता है। ये
बुश है, और ये थोड़े से टेढ़े लगेंगे, ये सीधा नहीं आएगा। इसको आपने उसकी एडजस्टमेंट से लेके बड़े आराम से जगह पे बिठाना है, और ये आराम से बैठ जाते हैं। नीचे इसके वैसे कट भी बने होते, वो मैं आपको निकाल कर दिखा देता हूँ। ये मैं आपको कह रहा था कि ये अंदर से ऐसा ही होता है, और ये सेम ही आते हैं सारे तकरीबन। ये मशीन है, इसके नीचे ये इसके नीचे 2 पॉइंट होते हैं ऑलरेडी। ये उधर भी सुराख होंगे, सेम उसमें आराम से बैठ जाएगा। ये बैठ गया था, मैंने निकाला है वापस आपके लिए दिखाने के लिए। इसके 2 इसमें 4 हैं ऑलरेडी। देखें, यहाँ पे रखें इसको, और ये बड़े इजीली बैठते, थोड़ा सा बस देखना पड़ेगा। ये देखें अभी बैठ गए आराम से, और पकड़ कर रखेंगे। इसमें अंदर स्प्रिंग होता है, वो ज़ोर लगाता है वापस। एक दफ़ा बैठ गया, ये हिलेगा नहीं। ये देखें, ये मैंने एक टाइट किया तो दूसरा कर दिया। ये हल्के हल्के ही टाइट होते हैं, और ये लग गया। ऐसे ही दूसरा भी बिठाते हैं। ये 2 नीचे इसके भी हैं, इनको बराबर कर दें, वो खुद ही नीचे से बराबर हो जाएगा आगे से। थोड़ी एहतियात चाहिए उसमें। ये देखिए, ये बैठ गए, बड़े इजीली बैठ गए। इसमें कोई दो ही स्क्रू हैं। ये इसके क्लिप हैं, इसमें ये होती है इसमें लॉक आता है। ये वैसे ही आप दबाएंगे, ये एक दफ़ा फिट हो गया तो ये निकलेगा नहीं खुद से। दूसरे को भी ऐसे ही। ये लग गया, और ये दोनों नए फिट हो गए, और ये दोनों पुराने जो हैं, इनमें भी ये भी आप यूज़ कर सकते हैं नए कार्बन ला के। अभी इस मोटर को फिट करते हैं, वापस से चेक करते हैं मशीन का एरर गया है या नहीं। ये इसकी प्लास्टिक्स हैं, ये मैं लगाता हूँ इधर, ये फिट होगी नीचे अंदर। सेम ऐसा ही है, सेम वही जगह है, और ये दूसरी जगह। इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं, आप बड़े इजीली खुद लगा सकते हैं। ये नज़र आ रही हो, अगर आपको कैमरे में दिख रही हो तो ये नीचे है ये, और ये कवर है इसका। ये काले भी आते हैं, सफ़ेद भी आते हैं, ये खुद ही पकड़ लेगा उसको। अभी मैं इसको मोटर अंदर करके 2 जो इसकी लेग है, ये आप मोटर देखें ना, ये मोटर की जो टांगें हैं, ये देखें, ये 2 पीछे हैं। ये सेम आगे भी वही चीज़ है, और ये जो 2 टांगें हैं वो उधर अंदर जाएंगी, उसमें उसके ब्रैकेट में खुद फंस जाती है बड़े आराम से। ये थोड़ा कवर है नीचे, अगर ये यहाँ से मैंने अंदर की है मोटर, और इसको उल्टा करना है,
उल्टा करके आप देखें, ये बड़े इजीली थोड़ा तरीक़ा से ये अंदर फंस जाएगी आराम से। ये फंस गई, ऐसे ही आगे से फंसाना है आपको। ये स्क्रू ऊपर लग जाएंगे तो बड़े आराम से निकल भी बड़े आराम से जाती है, और फिर भी आप ख़ुद कर सकते बड़े आराम से। ये पीछे से बस वो कवर लगा के आपको, ताकि ये हिले वगैरह ना। और ये 10 mm का इसको लगेगा ये नेट। मैं टाइट करके फिर आपको दिखाते हैं आगे। ये दूसरा भी मैं ये इसका केक है, ये भी बड़े आराम से लग जाएगा। बस इसको बराबर रख के आप पुश करना है इसके कट्स में, तो ये लग जाएगा आराम से। ये देखें, क्योंकि ये दूसरी साइड पे तो लग ही नहीं सकते। अभी इसका बेल्ट रह गया, ये आपको चढ़ाना बताते हैं कैसे चढ़ाते हैं इसको। ये बेल्ट है, पहले आप इसको नीचे वाली छोटी वाली शाफ्ट में चढ़ाएं ऐसे, ये छोटे वाली शाफ्ट में चढ़ेगा। फिर जो ये राउंड है इसके सेंटर में रखें, क्योंकि साइड पे रखेंगे तो ये निकल भी जाता है कभी कभी, लेकिन बहुत कम चांस होते हैं, वैसे निकलता नहीं है। इसको आराम से घुमाएंगे तो ये ऊपर आ जाएगा। इसको बेल्ट को बस थोड़ा सा कंट्रोल में रखें अपने नीचे से, ये बड़ा इजीली चढ़ जाता है इसमें, लेकिन बस थोड़ा ख्याल रखें कि ये सही उसके मिड में आए। ऐसे ऐसे घुमाएं साथ साथ में, ये चढ़ गया। देखें अभी ये बिल्कुल मिड में है, ये देखें। बस इसको आप ऐसे ही मिड में रखें, पहले इस छोटे पे चढ़ाएं, फिर बड़े से आराम से पकड़ के इसको घुमाएंगे, बेल्ट आराम से चढ़ जाता है इसमें, कोई नहीं। अभी ये मोटर भी बल्कि साउंड कर रही है इसके, क्योंकि बुश लग गए हैं नए कार्बन बुश। अब इसकी साउंड भी थोड़ी आपको आ रही होगी, थोड़ी चेंज है। चलाते हैं इसको, देखते हैं इंशाल्लाह ये सही चलेगी। अभी इसकी पावर ऑन करते हैं और चेक करते हैं। ये ऑन होगी, ये स्पिन पे गई, ये डोर लॉक कर दिया इसने। वाटर ड्रेन पंप ऑन हो गया।
ये जी ये मोटर ऑन होगी और साउंड भी इसकी बड़ी अच्छी हो गई है पहले से, और एरर भी इसका चला गया। अभी ये मैं स्पीड में जाएगी तो मैं आपको दिखाता हूँ। पीछे से भी देखें, ये घूमना शुरू हो गई और बड़ी स्पीड होती है इस मोटर की, और ये तकरीबन 6-7 साल में अगर नॉर्मल यूज़ करें तो 6-7 साल इसके ये बुश नहीं जाते। लेकिन आजकल जो मोटरें आ रही हैं वो ज़्यादातर डीडी मोटर हैं, ये नहीं है। तो अभी ये फुल स्पिन पे जाएगी स्पीड में तो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी ये हाई स्पीड पे चलेगी है और इसकी साउंड भी बड़ी अच्छी है। अगर आपकी भी वॉशिंग मशीन E3 या 3E एरर आए तो इसमें आप उसके मोटर के जो कार्बन बुश हैं वो चेक करें, इनमें यही फॉल्ट आता है। अभी ये फुल स्पीड में है, 1000 जो है वो राउंड है, सर्कल में है। सैमसंग वॉशिंग मशीन का जो प्रॉब्लम थी E3 एरर की या 3E एरर की, वो अभी सॉल्व हो गई है। और इसकी यही होती है कि या तो मोटर ख़राब हो जाए या उसके कार्बन बुश ख़राब हो जाए तो ये एरर शो होता है आपको। और सम टाइम रेयर यानी बोर्ड में भी अगर कोई फॉल्ट आए तो ऐसा ही ये एरर। और ये कार्बन बुश आप खुद घर में भी बड़े इजीली चेंज हो सकते हैं और बड़े सस्ते बनिस्बत पूरी मोटर चेंज करने के। अभी ये हाई स्पीड में वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। शुक्रिया आप सबके देखने का। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो में।